एक रंग बिरंगे बगीचे में एक छोटा खुशमिजाज भुनगा रहता था, मिलो। उसकी पीठ पर 6 काले बिंदु थे और वह उन्हें बहुत पसंद करता था। एक सुबह जब मिलो ने पत्ते के आईने में खुद को देखा तो चौंक गया। अरे नहीं, वह बोला, मेरा एक बिंदु गायब है। अब उसकी पीठ पर सिर्फ 5 बिंदु थे। वह पूरे बगीचे में ढूंढने लगा, पत्तों के नीचे, फूलों के पीछे, और उसने चींटियों और घोंघे से भी पूछा, लेकिन उसका बिंदु कहीं नहीं मिला। तभी उसकी दोस्त बेला मधुमक्खी आई। मिलो, देखो, मुझे गुलाब की पंखुड़ी पर ये मिला। वह एक छोटा सा काला बिंदु पकड़े थी। मिलो खुशी से चहक उठा। बेला ने बिंदु उसकी पीठ पर चिपका दिया और मिलो ने हवा में घूमते हुए उड़ान भरी। तुम जैसे दोस्त मेरी दुनिया को रोशन कर देते हो, मिलो ने कहा। और फिर दोनों दोस्त मिलकर उड़ चले, नई खुशी और नई कहानी की ओर। सीख: सच्चे दोस्त हमेशा आपकी रोशनी बढ़ाते हैं। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop. Leo and Tigo, Jungle Buddies Forever. एक सुंदर और हरे भरे जंगल में रहता था लियो, एक दयालु और नर्म दिल शेर। एक दिन उसकी मुलाकात हुई टीगो से, एक ताकतवर और बहादुर बाघ से। शुरू में दोनों एक दूसरे को घूरते रहे, पर फिर लियो ने मुस्कुराकर कहा, क्या हम ये जगह बांट सकते हैं? दोस्त लड़ते नहीं हैं। उस दिन से लियो और टीगो अच्छे दोस्त बन गए। वे रोज साथ खेलते, हंसते और एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते। एक दिन एक छोटा बंदर बेलों में फंसा हुआ था। लियो बोला, मैं बेलों को पकड़ता हूँ। टीगो बोला, मैं उसे छुड़ाता हूँ। उन्हें एक नन्ही हाथी दिखी जो अपनी माँ से बिछड़ गई थी। लियो और टीगो ने उसे उसकी माँ तक वापस पहुँचाया। हाथी माँ ने कहा, धन्यवाद जंगल के प्यारे दोस्तों। उनकी बहादुरी और दयालुता के लिए पूरे जंगल में एक बड़ी पार्टी हुई। ढोल बजा, जानवर नाचे और सबने मिलकर जश्न मनाया। जंगल के सबसे जंगली जानवर भी सबसे अच्छे दोस्त बन सकते हैं। Like, share, subscribe and comment. शेली द सीशेल। नरम रेत पर रहती थी एक छोटी सी शेली। सुंदर थी पर बहुत शर्मीली। हर सुबह लहरें दोस्त लाती, केकड़े, तारे और रंग बिरंगे कंकड़। शेली देखती लेकिन छुप जाती। एक दिन लहर एक केकड़े को उल्टा ले आई। शेली धीरे से लुढ़की और उसे सीधा किया। धन्यवाद, केकड़ा बोला। सबने तालियां बजाईं। अब शेली रोज बाहर आती। Like, share, subscribe and comment. किड्डो पॉप, चिक्की एंड द क्लॉक। चिक्की एक छोटी सी स्क्विरल थी जो हमेशा लेट हो जाती थी। ना टाइम पे उठती, ना टाइम पे स्कूल जाती। एक दिन स्कूल के टीचर बोले, कल जो लेट आएगा उसे पिकनिक नहीं मिलेगी। चिक्की ने सोचा, मुझे तो पिकनिक जरूर चाहिए। उस रात चिक्की ने पहली बार अलार्म क्लॉक सेट की। सुबह अलार्म बजा, ट्रिंग ट्रिंग। चिक्की ने आंख खोली, उठ गई, ब्रश किया, तैयार हो गई, टाइम पे। स्कूल पहुंची तो सब उसकी तारीफ करने लगे। टीचर ने कहा, वेल डन चिक्की। उस दिन पिकनिक भी मिली और एक नई आदत भी, टाइम पे उठना। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop। सफाई का नन्हा हीरो। एक चमचमाते सिंक के पास एक बहादुर छोटी साबुन की बोतल खड़ी थी, अपने पल का इंतजार करती हुई।
मैं सफाई फैलाने के लिए तैयार हूँ, उसने उत्साह से फुसफुसाया। एक कीचड़ भरे दिन, गंदे और मैले हाथ उसकी ओर बढ़े। चपाक! साबुन की बोतल दबाई गई और उसमें से निकली बुलबुलों की एक खुशमिजाज, चंचल टीम। लेकिन ओहो! उन हाथों पर तो शरारती, खिलखिलाते कीटाणु रेंग रहे थे। हम हर जगह बीमारी फैलाएंगे, वे चिल्लाए, मुसीबत मचाने को तैयार। लेकिन साबुन के बुलबुले बिल्कुल भी नहीं डरे। बबली द ब्रेव के नेतृत्व में वे एक्शन में कूद पड़े। उन्होंने हर उंगली पर झपटा मारा, हर नाखून के नीचे तक घुसकर कीटाणुओं को खदेड़ दिया। कीटाणु फिसले, सीधे नाली में जा गिरे। हाथ अब साफ, ताजे और सुरक्षित थे। उस दिन से साबुन की बोतल गर्व से खड़ी रही, तैयार थी गंदगी से लड़ने और दुनिया को स्वस्थ रखने के लिए। Like, share, subscribe, and comment. एक रंग-बिरंगे मैदान में रहती थी एक छोटी नीली तितली, जिसका नाम था लुमी। लेकिन एक दिन कुछ बड़ी रंगीन तितलियां आईं और लुमी की नीली सादगी पर हंसने लगी। लुमी उदास हो गई। उसने फूलों से रंग जमा किए, पंखों पर लगाया, पर जैसे ही उड़ी, रंग उड़ गया। हताश होकर वो एक पत्ते के नीचे छुप गई। तभी एक बूढ़ा इल्ली धीरे से पास आया। उसने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारा नीला रंग आसमान की तरह है। सुंदरता पंखों में नहीं, दिल में होती है। लुमी ने आंखें बंद की और फिर मुस्कुरा दी। वो उड़ गई गर्व के साथ। अब वो उड़ती थी खुश होकर, जैसे खुद से प्यार करना सीख गई हो। और बाकी तितलियां? अब वो लुमी को देखती थी। उसकी उड़ान में, उसकी मुस्कान में एक सच्ची चमक नजर आती थी। सीख, अपनी खासियत को अपनाओ। असली सुंदरता खुद को प्यार करने में होती है। Like, share, subscribe, and comment. किडो पॉप, रूबी द ब्रेव रैबिट। एक शांत जंगल में एक छोटी सी खरगोश रहती थी, जिसका नाम था रूबी। उसे फूलों के बीच कूदना, फांदना और उन्हें सूंघना बहुत पसंद था, लेकिन उसे अंधेरे से बहुत डर लगता था। एक शाम रूबी को चूचू की आवाज सुनाई दी। एक नन्हा पक्षी अपने घोंसले से गिर गया था और सूरज ढल रहा था। बाकी सभी जानवर बोले, चलो सुबह तक इंतजार करते हैं। लेकिन रूबी ने कहा, नन्हे पक्षी को अभी मदद चाहिए। भले ही जंगल अंधेरा और डरावना था, रूबी ने गहरी सांस ली और आवाज का पीछा किया। उसके नन्हे पांव धीरे धीरे पत्तों और उल्लुओं के बीच से गुजरे। रूबी ने उसे धीरे से अपनी गोद में उठाया और उसे ऊंचे पेड़ तक ले गई। उसने माँ पक्षी को बुलाया। थोड़ी मदद से बच्चा फिर से सुरक्षित था। उस दिन के बाद से रूबी को अंधेरे से डर नहीं लगा। Like, share, subscribe, and comment. Kiddo Pop. नन्हा बहादुर बीज। एक पुराने ओक के पेड़ की ऊंची शाखा पर एक छोटा सा एकोन अपनी शाखा को कसकर पकड़े बैठा था। मैं तैयार नहीं हूँ, एकोन ने धीरे से कहा। अगर मैं बहुत तेज गिरा तो? अगर मैं खो गया तो? तभी एक हल्की सी हवा बही और उसने कहा, गिरना ही तुम्हारा रास्ता है नन्हे एकोन। यहीं से तो नए पेड़ की शुरुआत होती है। लेकिन एकोन अब भी थोड़ा डर रहा था।
और खुद को बहुत छोटा महसूस कर रहा था। फिर एक दिन हवा कुछ तेज चली, पत्तियां सरसराई और शाखा हिलने लगी। एकोन ने एक गहरी सांस ली और खुद को छोड़ दिया। वह नीचे गिरा, धीरे धीरे, सुनहरी धूप और गिरती पत्तियों के बीच घूमता हुआ। वह जमीन पर धीरे से आकर टकराया, मुलायम घास और मिट्टी में रुक गया। मैं बहादुर था, उसने सोचा, आराम से लेटे हुए। और मिट्टी के नीचे कुछ नया अंकुरित होने लगा। एक नन्हा सा अंकुर, एक नई शुरुआत। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop. Lefty the Left Sock. लेफ्टी एक मुलायम लाल नीली धारियों वाला जुराब था। वह अपने जुड़वा राइटी के साथ हमेशा साथ रहता था, खेलते, नाचते और मस्ती करते। एक दिन वॉशिंग मशीन से निकलने के बाद लेफ्टी तो आ गया, लेकिन राइटी गायब था। लेफ्टी को अकेले मोजों की टोकरी में रख दिया गया। वह उदास हो गया और अपने दोस्त को बहुत याद करता था। तभी एक दिन क्राफ्ट डे आया। एक छोटी बच्ची ने लेफ्टी को उठाया और उसे कठपुतली बना दिया। अब लेफ्टी सिर्फ जुराब नहीं था, वह बना लेफ्टी द सॉक पपेट, जो सबको हंसी और खुशी देता था। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop. Nina learns to clean. नीना को अपने खिलौनों से खेलना बहुत पसंद था। ब्लॉक्स, गुड़िया, क्रेयॉन, हर चीज बहुत मजेदार थी। लेकिन जब खेलने का समय खत्म हो जाता तो नीना कभी भी सफाई नहीं करती थी। उसका कमरा हर दिन और भी गंदा होता जा रहा था। एक दिन नीना को इंद्रधनुष बनाना था, लेकिन उसका पसंदीदा लाल क्रेयॉन गायब था। उसके बड़े भाई मैक्स ने कहा, अगर तुम सफाई करती तो तुम्हें अपनी चीजें जल्दी मिल जाती। नीना ने तय किया कि अब वह सफाई करेगी। उसने सब कुछ अच्छे से छांटा, जमाया और सही जगह पर रखा, और तभी उसे मिल गया। उसकी लाल क्रेयॉन एक किताब के नीचे छुपी हुई थी। मम्मी ने भी शाबाशी दी। उस दिन के बाद से नीना हमेशा सफाई करती थी और फिर कभी कोई खिलौना नहीं खोया। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop. Story of a caterpillar, a magical life cycle. एक शांत बगीचे में एक बड़ी हरी पत्ती के नीचे एक नन्हा सा सफेद अंडा पड़ा था। एक सुबह अंडा फूटा और उसमें से निकली छोटी सी इल्ली, बेला। बेला को हमेशा भूख लगती थी। वह पत्तियों को चाव से खाती रही और हर दिन बड़ी और मजबूत होती गई। उसने कई बार अपनी पुरानी चमड़ी उतारी। एक दिन वह एक टहनी से लटकी और अपने चारों ओर रेशमी कोकून बुनने लगी। उस कोकून के अंदर कुछ जादू सा हुआ। बेला बदलने लगी। कुछ दिन बीते और फिर क्रैक, कोकून फट गया। बेला ने अपने नए रंग बिरंगे पंख फैलाए। अब वह एक सुंदर तितली बन चुकी थी। रस पीती रही और हवा के साथ नाचती रही। बेला ने एक पत्ती के नीचे एक छोटा सा अंडा रखा, वहीं जहाँ से उसकी कहानी शुरू हुई थी। Like, share, subscribe and comment. किडो पॉप, लूना दी गुड डॉग। एक शांत हरी पहाड़ी पर लूना नाम की एक प्यारी सी भूरे रंग की कुतिया रहती थी। वह हर दिन सुबह जल्दी उठती और धूप का आनंद लेती। लूना अपने पंजे नाले में धोती थी। नाश्ते के बाद वह अपनी कटोरी साफ करती और अपना घर हमेशा साफ सुथरा रखती। जंगल में लूना अपने दोस्तों से मिलती। वह धीरे से भौंकती और नाले पर अपनी बारी का इंतजार करती। एक दिन जब तेज हवा चल रही थी,
लूना ने एक ठंड से कांपती हुई छोटी गिलहरी को देखा। वह तुरंत अपने घर दौड़ी और अपनी गर्म कंबल लेकर आई। गिलहरी कंबल में आराम से लिपट गई और मुस्कुराई। धन्यवाद लूना, वह बोली। लूना ने खुशी से अपनी पूंछ हिलाई। जल्द ही जंगल के सभी जानवर लूना की अच्छी आदतें अपनाने लगे। वे आपस में चीजें बांटते, सफाई रखते और अपनी बारी का इंतजार करते, ठीक वैसे ही जैसे लूना करती थी। लूना तारों के नीचे गोलमटोल होकर सो गई, क्योंकि अच्छी आदतें और दयालुता ही पूरे जंगल को एक प्यारा घर बना देती है। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop, Max's lesson of tidiness. मैक्स एक शरारती और चंचल घोड़ा था, लेकिन उसकी एक समस्या थी, वह बहुत ही गंदा और लापरवाह था। उसका अस्तबल हमेशा बिखरा रहता था। बाकी जानवर उसके गंदे सामान से बचते जाते चलते। एक शाम तेज तूफान आ गया। बारिश मैक्स के अस्तबल में टपकने लगी, उसका कंबल भीग गया और खाना खराब हो गया। ठंड से कांपता हुआ मैक्स ने देखा कि बेला, एक साफ सुथरी घोड़ी, अपने सजे हुए कोने में चैन से सो रही थी। वह मुस्कुराई और बोली, अगर तुम अपनी जगह का ख्याल रखो तो वो भी तुम्हारा ख्याल रखती है। अगली सुबह वह जल्दी उठ गया और तय किया कि अब वह बदलेगा। उसने हर चीज को साफ रखा। जल्द ही मैक्स का अस्तबल पूरे तबेले में सबसे साफ सुथरा बन गया। किसान ने यह देखा और उसे इस महीने का सबसे साफ घोड़ा कहकर एक चमचमाता रिबन दिया। मैक्स गर्व से मुस्कुराया। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop, Tina the Tooth. रोहन एक खुशमिजाज छोटा लड़का था जिसे चॉकलेट बहुत पसंद थी। एक दिन उसने एक बड़ी चॉकलेट खाई और बिना ब्रश किए सीधे सोने चला गया। उसके मुंह में टीना द टूथ रहती थी। उस रात चिपचिपी चॉकलेट टीना पर चिपक गई। अरे नहीं, टीना रोने लगी। मुझे मदद चाहिए। बिना ब्रश किए छोटे छोटे कीटाणु आ गए और टीना पर नाचने लगे, परेशान करने लगे। अगली सुबह रोहन उठते ही जोर से बोला, आउच, मेरे दांत में दर्द हो रहा है। उसकी मम्मी आई और प्यार से बोली, ये इसलिए हुआ क्योंकि तुमने रात को ब्रश नहीं किया। ब्रश करने से दांत साफ और खुश रहते हैं। तो रोहन ने ध्यान से ब्रश किया। कीटाणु भाग गए और टीना फिर से चमकने लगी। रोहन ने आईने में मुस्कुराते हुए कहा, अब से मैं हमेशा ब्रश करूंगा, सुबह और रात। Like, share, subscribe and comment. Kiddo Pop, dance with your dreams. मीरा को नाचना बहुत पसंद था, लेकिन उसके लाल जूते अब बहुत पुराने हो गए थे। एक दिन दादाजी ने उसे एक डिब्बा दिया। अंदर चमचमाते नए जूते थे। ये सिर्फ जूते नहीं हैं, ये तुम्हारे सपनों के साथ नाचते हैं। मीरा ने जूते पहने और नाचने लगी। घूमना, कूदना, फुदकना। उसे लगा जैसे वो उड़ रही हो। बोबो भौंका और उसके साथ नाचने लगा। वे पूरे घर में नाचते रहे। उस दिन के बाद मीरा हर सुबह नाचती थी। सीख, खुद पर भरोसा रखो और थोड़े से जादू पर भी। Like, share, subscribe and comment.